Welcome friends, my name is Avinash Gorakshakar and I welcome all of you to another interesting episode of Konaksya High Flyers. In these kind of episodes, friends, we normally discuss emerging corporates which are in their growth phase, and we get the senior management team to talk to us. And today we have a very interesting company which is into the manufacture of various type of valves, you know, from the capital goods sector. And the company's name is Atom Valves Limited, and we have the privilege of having the managing director, Mr. Amit Jain. Amit ji, thank you for coming for the show and sparing your valuable time. So we would definitely benefit from your inputs today. So thank you very much again. Thanks, Avinash ji. Thanks for having me here. तो अमित जी, पहला सवाल जो मेरा रहेगा वो रहेगा कि हमको आपके बिजनेस मॉडल के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दीजिए। ये कभी आपने शुरू किया था, ये बिजनेस में कौन कौन से आपके बड़े कस्टमर्स हैं, और क्लियरली इस बिजनेस में आपका अभी करंट मार्केट में क्या पोजीशनिंग है? सी, एटम वॉल्स की बात की जाए तो माय फादर स्टार्टेड दिस कंपनी इन 1982. So we are manufacturing gate walls, glow walls, check walls, ball walls and butterfly walls. So manufacturing and supplying these walls to various industries including oil and gas, chemical, water treatment, then you come to plumbing, HVAC, HVAC, firefighting, then industrial walls. These are the walls we are manufacturing. और अभी करंटली अमित जी, व्हाट इज द काइंड ऑफ पोजीशनिंग यू नो द कंपनी हैज गॉट? ऑब्वियसली यू नो दीज आर ऑल टेक्निकली यू नो प्रोडक्ट्स व्हिच आर मेड एज पर द कस्टमर रिक्वायरमेंट्स. सो टिपिकली यू नो हाउ आर यू पोजीशनड हियर? इनफैक्ट हाउ हैज बिजनेस ग्रोन इन द लास्ट से 4 to 5 years, जस्ट टू गेट अ फ्लेवर ऑफ हाउ योर बिजनेस हैज एक्सपांडेड यू नो एवर सिंस ऑफ कोर्स यू ऑल वेंट पब्लिक, बट इवन बिफोर दैट हाउ द पिक्चर हैज चेंज्ड फ्रॉम अ स्मॉल कंपनी टू अ रीजनेबली बिग कंपनी एज ऑफ नाउ? Right from the initial days, we have been in a progress mode. So my father has struggled real hard, and we've been given revolving chairs, and we are just sitting and trying to, you know, rotate the business through other innovations and new products development. So every year you can see there's a growth, and around 20 to 25% we are growing every year. And this has been our standard benchmark. Yeah. Okay. Amit ji, coming to your product, you know, typically when you talk about valves, does product development have a very important role to play in your business? Like, kitna R&D is product mein jata hai? Like, you know, aapka kafi bada product boutique hai. So, isme product development mein, aapka backend mein, aapne kya kya kiya hai? Iske baare mein thodi si jankari de dijiye. अविनाश जी, हमारे पास जो फैसिलिटी है, इट्स इंटीग्रेटेड फैसिलिटी फॉर एवरीथिंग, लाइक राइट स्टार्टिंग फ्रॉम कास्टिंग्स. वी हैव नोबे कास्टिंग्स, वी हैव इन्वेस्टमेंट कास्टिंग, वी हैव शेल मोल्डिंग, वी हैव सैंड कास्टिंग, यू नेम द कास्टिंग्स एंड वी हैव दैट. दिस इज द स्ट्रेंथ ऑफ अवर कंपनी, एंड यू नो इनोवेशंस एंड डेवलपमेंट्स आर गोइंग ऑन एवरी डे. And we have in-house facilities for die making, tool rooms is there. So every day we are making doing new developments. So, you know, as far as customer requirements are concerned, customers are happy because we are innovating for them. Whatever is their requirement, we are doing it for them. So this is the strength for Atom. Okay. Yeah, I think nicely articulated, Amit ji. अभी जी, टेल मी वन थिंग, विच वुड बी द की कस्टमर्स? इन बड़े कस्टमर्स में कोई नाम आप शेयर कर सकते हो? और ऊपर से आपकी करंट इंस्टॉल कैपेसिटी वाल्व्स की कितनी है, और मोटा मोटी यू नो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन एज ऑन डेट कितना हो सकता है? इंस्टॉल्ड कैपेसिटी की बात करें तो वी हैव कैपेसिटी इन टर्म्स ऑफ, इफ वी टॉक अबाउट नंबर्स, देन अराउंड 65-70 CR की हमारी कैपेसिटी है, एंड वी आर यूटिलाइजिंग 80% 80-85% of the capacity. And as far as customers are concerned, it's the oil industry, gas industry, and then if you want to name certain, then Thermix Boilers is one of them, which is big player, which is the topmost player in boiler industries. We have other boiler manufacturers like Chima Boilers. There are so many boiler manufacturers, end users are there. Then we have in transformer industries, we have Voltem Industries, Voltem Transformers. And the list goes on and on. We got good customer base. Yes. Okay.
अमित जी, मेरे को एक बात बताइए कि अभी जिस प्रकार का इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर, कैपिटल गुड्स, इसके ऊपर प्लान किया है, सो यू नो व्हाट इज योर सेंस, विल द कंपनी बेनिफिट फ्रॉम दीज यू नो काइंड ऑफ इनिशिएटिव्स व्हिच द गवर्नमेंट हैज टेकन? बिकॉज ऑलरेडी वी हियर ऑन द ग्राउंड कि कॉर्पोरेट कैपेक्स अभी बढ़ रहा है, गवर्नमेंट ने भी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफी बड़ा आउटले पिछले बजट में दिया था. So taking into account, you know, these kind of factors, how will this benefit the company going forward? Do you think this will be positive for Atem Valves going forward? Definitely. We have already started feeling the change with the Make in India, you know, system going on. Modi government has really initiated good things for MSME. And with the big projects like BHEL, BPCL, you know, they are giving preference to Indian manufacturers. Before that, we had to compete with you know, Chinese manufacturer as well, but now with Make in India, we got the edge. So this is very beneficial, and company is getting benefited for them. Okay, Amit ji, in terms of the market opportunity for your kind of business, you know, which I understand, please correct me if I'm wrong, that it is a customized kind of product business. So हमारे लिए मार्केट अपॉर्चुनिटी अगर वैल्यू टर्म्स में कहे तो कितनी बड़ी होगी, क्योंकि हमारी कंपनी अभी भी पिछले साल आई वाज जस्ट सीइंग द रेवेन्यू, इट वाज अबाउट 20 करोड़. दिस ईयर आई थिंक इन द फर्स्ट हाफ यू नो ऑलरेडी वी हैव डन अबाउट 17-18 करोड़. सो ओवरऑल अगले 2-3 साल में क्या लग रहा है कि कैन वी एस्पायर टू बिकम एटलीस्ट मे बी अ 75 और 100 करोड़ कंपनी इन द नेक्स्ट 3-4 ईयर्स? See, like I said, we are growing 25% every year. So hopefully you will see Atem touching 100 crore in another 2-3 years. So, and yes, as far as wall market is concerned, the data that we have is about 15,000 to 18,000 crore market is there. Okay. So it's a big opportunity for us. Okay. Or another thing which I wanted to understand about your business, that, you know, do you have a library of designs at your end? Because, you know, whenever a new customer comes, existing customers ka to aapka regular, you know, supply hoga. But naya customer jab aata hai, tabhi aapko, you know, product specifications alag se lene padte hain, ya aapki jo design library hai, wohi aap unko offer karte ho based on the applications. How does it work? Like, you know, normally order se execution mein kitna samay lagta hai naye customer ke liye? See, design development, as I said, हमारे पास सब in-house facilities हैं, तो customer सिर्फ ये बताता है कि उसको कितने pressure पे, कितने temperature पे wall चाहिए, और उसको तैयार करने में मतलब as far as his requirement is to be met, are usually 4-6 weeks. Okay. For any product, yeah. तो इसमें टेस्टिंग भी इंक्लूडेड है, टेस्टिंग और अप्रूवल जो भी कस्टमर के साइड से, जो भी आप प्रोडक्ट बनाते हो उसका नॉर्मल टेस्टिंग भी होता होगा ना, तो ये 6 हफ्ते में टेस्टिंग के साथ साथ यू आर एबल टू सप्लाई टू द कस्टमर इन सच अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम? सर, 6 हफ्ते में सिर्फ डेवलपमेंट की बात की है मैंने. ओके ओके. सप्लाई उसके बाद जब डेवलपमेंट होती है तो उसका मतलब एक सैंपल रेडी होता है, उसकी अप्रूवल होती है. So it's all based on the, you know, customer requirement kaisa hai, but 4-6 weeks development time mein jate hain. Okay, samajh gaya. Haan ji, haan ji. अच्छा अमित जी, मेरे को बताइए, हमारे बिजनेस में हम ऑर्डर बुक बिजनेस, ऑर्डर बुक के हिसाब से चलते हैं, तो नॉर्मली ऑर्डर बुक का साइकिल कैसे चलता है? लाइक आपको पहले से कस्टमर बताता है कि इतना यू नो मुझे यू नो वाल्व्स का प्रोडक्शन चाहिए, उसके हिसाब से आप अपना प्रोडक्शन प्लान करते हो, या आपको हर 3-3 महीने के बाद ऑर्डर बुक की लाइनअप मिलती है? तो किस प्रकार से बिजनेस यू नो प्लान होता है आपके साइड से? सर, हमारा बिजनेस जो है वो डिपेंड दो जगह कर रहा है, B2B भी है, B2C भी है. जहाँ तक B2C की बात है, तो जो कस्टमर है, कंज्यूमर है, वो हमें पहले ही बता देता है कि उसकी 3 महीने या 4 महीने, 6 महीने की क्या रिक्वायरमेंट रहने वाली है. एज़ फार एज़ B2B इज़ कंसर्न, वी गॉट अ डीलर नेटवर्क, डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क, जो रेगुलर नॉर्मल प्रोडक्ट जो हैं हमारे डेली बेसिस पे तैयार होते हैं और उनके पास जाते हैं. वो मतलब वर्किंग फ्रॉम लास्ट सो मेनी ईयर्स, वी नो कि ये प्रोडक्ट इतना बिकेगा, तो उस हिसाब से हमारा वो सर्कल चलता रहता है. ओके. रेगुलर भी है और इरेगुलरिटीज भी चलती रहती है, वो तो है ही है बिजनेस में. हाँ जी, बिल्कुल. अच्छा, दूसरी बात अमित जी बताइए कि नॉर्मली हमारे बिजनेस में जो प्राइसिंग होता है, यानी जो सेलिंग प्राइस होता है वाल्व्स का, वो किस प्रकार से होता है? आपका तो इनपुट बेसिकली ज़्यादातर रॉ मटेरियल स्टील होगा, उसका बेसिकली पास थ्रू भी आपको मिलता है, या बेसिकली इट इज़ एंटायरली मार्केट ड्रिवन? तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दीजिए.
जो हमारा प्राइसिंग है वो रेट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे चलता है, जो मेजर कस्टमर्स हैं उनके साथ। अगर उसमें रॉ मटेरियल प्राइसिंग में या अदर वेरियस फैक्टर्स में कुछ चेंजेस आती हैं तो हम रिक्वेस्ट करते हैं उनको कि चेंजेस करने के लिए। अदरवाइज रेगुलर मार्केट के लिए वी हैव ए प्राइस लिस्ट फॉर द रेगुलर प्रोडक्ट्स जो डीलर डिस्ट्रीब्यूटर्स को दी जाती है, उन्हीं पे काम होता है। और जब इनपुट्स 10% से ज़्यादा बढ़ जाते हैं तब हम उसमें चेंजेस लाते हैं। इनपुट कॉस्ट की बात कर रहा हूँ। ठीक है। अच्छा अमित जी, मेरे को एक बात और बताइए कि अपना रिपीट बिजनेस पुराने एग्जिस्ट कस्टमर से कितना है, और नया बिजनेस आप नॉर्मली व्हाट इज द काइंड ऑफ टारगेटेड यू नो परसेंटेज विच यू टारगेट। लाइक अगर अभी आपका 20 करोड़ लास्ट ईयर का रेवेन्यू था, तो उसमें से एग्जिस्टिंग कस्टमर्स का रिपीट बिजनेस कितना होगा? सर, एग्जिस्टिंग कस्टमर्स आर मोर देन 85%। ओके ठीक है, तो उसका मतलब आपको कंटिन्यूटी काफी अच्छी मिलती है ये कस्टमर से। जी सर, तो एक ब्रांड और इमेज बना हाँ है जिससे उनका ट्रस्ट बना हुआ है, और रेगुलर बेसिस पे हमें वो इन कैश करने की अपॉर्चुनिटी मिलती रहती है। ओके। और अमित जी, करंटली अगर मैं पूछूं मोटा मोटी, अभी तो साल खत्म हो चुका है, लेकिन एज ऑन डेट यू नो इफ यू कैन गेट शेयर व्हाट इज द काइंड ऑफ ऑर्डर बुक, क्योंकि आपके धंधे में ऑर्डर बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो नॉर्मली कितने महीने की ऑर्डर्स आप लेके चलते हो? यानी आपकी कैपेसिटी, आप बोल रहे हैं 80-85% तो आपने यूटिलाइज किया है, तो हाँ जी, नॉर्मली 2 महीने का 3 महीने का शेड्यूल पहले से आप काम करते हो, यानी ऑर्डर बुक उसके हिसाब से? से 2 महीने का हम लेके चलते हैं। अराउंड 15 CR की हमारी ऑर्डर इन हैंड रहते हैं हमेशा। ओके सो 2 महीने का हम लेके चलते हैं। ओके। और कमिंग नाउ टू द कैपेसिटी विच यू हैव, आप कह रहे थे कि 80-85% कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है, तो आगे चल के अगले साल 2 साल में इज द कंपनी प्लानिंग एनी काइंड ऑफ फ्रेश एक्सपांशन, कैपिटल एक्सपेंडिचर, कुछ प्लान कंपनी का चल रहा है? सर, कुछ नए प्रोडक्ट्स हम लेके आ रहे हैं जिसमें रिलेटेड टू वॉल्स ओनली स्टीम इंजीनियरिंग के कुछ प्रोडक्ट्स हैं। देन सिंस माय माय सन हैज आल्सो जॉइंड इन द थर्ड जनरेशन फॉर आतम वॉल्स, तो नया एक सेक्टर बाथरूम फिटिंग्स, बाथरूम फॉसेट्स की हम नई एक्सपेंशन कर रहे हैं। तो वी आर लुकिंग एट 30-35 CR कैपेक्स, तो विच विल एटलीस्ट गिव अस 25% मोर सेल्स देन लास्ट ईयर। नहीं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि मैं आपका प्रेजेंटेशन पढ़ रहा था कि ये आप बाथरूम फिटिंग्स में एंटर कर रहे हो, तो इसके बारे में अमित जी थोड़ा सा और हमको डिटेल्स बताइए ना, क्या क्या कंपनी बनाएगी, वेदर इट विल बी इन द सेम फैक्ट्री या फैक्ट्री आपकी अलग होगी, और कौन से यू नो सेगमेंट्स को आप केटर करोगे ये प्रोडक्ट से? सर, हम पहले तो फैक्ट्री की बात की जाए तो फैक्ट्री टोटली नई बनेगी। इसमें ऑलरेडी आपको बताया है कि वी आर 80-85% ऑलरेडी यूटिलाइज हो चुका है, तो नया फैक्ट्री बनेगा, सब कुछ नया होगा। और हम 3 सेक्टर्स को लेके इसमें जाएंगे। रेंज तो पूरी एक से एक बढ़ के करनी पड़ेगी। एक गवर्नमेंट सेक्टर में जाएंगे, एक मिड सेगमेंट में जाएंगे और एक इलीट क्लास में जाएंगे जो प्रीमियम सेगमेंट है। तो तीनों सेगमेंट हम कवर करने वाले हैं इसमें। और इसमें एक्चुअली जब आप बाथरूम प्रोडक्ट्स बनाते कहते हैं, तो बाथरूम प्रोडक्ट्स में एक्चुअली स्पेसिफिकली आप क्या बनाएंगे, इसके बारे में थोड़ी जानकारी दे दीजिए। सर, फॉसेट्स हैं, अच्छा फॉसेट्स बनाएंगे, तो मोटा फॉसेट्स में मोटी है। सर कितनी कैपेसिटी होगी यहाँ पे, आप कितनी कैपेसिटी डालोगे यहाँ पे? सो कैपेसिटी एज फार एज नंबर्स आर कंसर्न, वी आर लुकिंग एट 100 CR इन 2-3 years फॉर दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट। ओके। और इसका एंड कैपेक्स आपने बोला कुछ 30-35 करोड़ है, राइट? 30-35 करोड़, यस। तो इसकी फंडिंग अमित जी का का, का, का क्या प्लान हो चुका है, यहाँ से फंडिंग कहाँ से प्लान कर रहे हैं आप? इक्विटी से ही होगा। अच्छा, तो बेसिकली हाँ इक्विटी जी, प्लान ही है, तो ये कंपनी की डिवीजन ही रहेगी ना इसमें, इट विल बी पार्ट ऑफ यस यस सर, बेसिकली इट विल आतम बी अ वॉल्स। पार्ट ऑफ आतम, आतम ओनली, यस। ओके ठीक है। और मोटा मोटी ये फैक्ट्री जब शुरू हो जाएगी, इसका कमिशनिंग डेट कब होगा? लाइक आपने बोला फैक्ट्री नई होगी, उसमें इन्वेस्टमेंट भी लगेगा, तो मोटा मोटी व्हाट इज द टारगेटेड कमिशनिंग डेट फॉर दिस बिजनेस? सर, वी आर एंटिसपेटिंग विद इन दिस ईयर, फाइनेंशियल ईयर 23-24 हम सेटअप कर ओके लेंगे। ओके।
अच्छा एक बात और बताइए अमित जी, ये बिजनेस में कस्टमर को अपने प्रोडक्ट्स दिखा के क्लाइंट का स्टिकीनेस होता है, यानी रेगुलरली कस्टमर को बार बार बिजनेस लेना, ये कितना इजी या डिफिकल्ट होता है? क्योंकि मुझे पता है ये ग्वाल्स का जो प्रोडक्ट होता है वो कस्टमाइज्ड होता है और कस्टमर नॉर्मली अपना वेंडर बदलता नहीं है, तो मेरे को बताइए आपके बिजनेस में फिर ऐसा क्या यूनिक है, व्हाट इज द कॉम्पिटिटिव एज विच यू हैव, बिकॉज यू ऑल हैव बीन इन दिस बिजनेस फॉर अ लॉन्ग टाइम, आपका कोर कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी होगा और कई सालों से आप ये प्रोडक्ट बना रहे हो, तो ऐसे एक दो चीजें हमको बताइए जो हमको लगता है कि एटम वॉल्स इज डेफिनेटली वेरी स्ट्रांगली पोजिशन विस-अ-विस कॉम्पिटिशन। सर, वी बिलीव इन प्रोवाइडिंग हाई क्वालिटी प्रोडक्ट, रिलायबल वॉल्स एट कॉम्पिटिटिव प्राइस। So customization is our strength as well, customer specific requirement meet karne ke liye, aur daily basis pe innovations, product development ho rahi hai company ke andar, company mein integrated facilities hain, jaise maine castings ke bare mein bataya, machine shop, everything is integrated, aur then third generation has joined in, so these are the competitive edge that we can give it to the market. ओके ठीक है, आई थिंक वेरी वेल आर्टिकुलेटेड अमित जी। अमित जी अभी बताइए मेरे को कि नॉर्मली हमारे बिजनेस में वर्किंग कैपिटल साइकिल कितना लंबा होता है, कितने टाइम फ्रेम में कस्टमर्स पैसा देते हैं, प्लस इन्वेंट्री हमको ज़्यादा रखनी पड़ती है, क्योंकि मैं देख रहा था आपकी इन्वेंट्री थोड़ी सी स्लाइटली हायर लेवल पे है, तो इसका कोई मेन रीज़न है अगर आप हमको बता दें? लास्ट ईयर थोड़ा इन्वेंट्री का हमें इशू रहा है, उसके कारण है कि हमने लास्ट ईयर में बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट डेवलपमेंट की है। मैं आपको स्पेसिफाई भी कर देता हूँ, हमने स्टेनलेस स्टील की पाइप फिटिंग्स शुरू की हैं, जो मतलब इन्वेस्टमेंट कास्टिंग का प्रोडक्ट है। देन हमारे क्लास 300, क्लास 600 गेट वॉल्स, ग्लो वॉल्स, चेक वॉल्स होते हैं हाई प्रेशर लाइंस के, उसके बाद पिस्टन वॉल्स हैं, पीआरवीज हैं, ये हमने काफ़ी इनोवेशंस की हैं लास्ट ईयर में, जिसके कारण हमारा जो इन्वेंट्री है वो बड़ा है। बट आप देखेंगे अगर लास्ट क्वार्टर में हमने कुछ अच्छी स्कीम्स देके कस्टमर्स को इंटरेक्ट किया और उसको क्लेरिफाई किया और काफ़ी हद तक जो नॉर्मल हमने पेस है वो पकड़ ली, विच इज़ अबाउट 150 डेज। ओके अमित जी, ओवरऑल अगर मैं आपको पूछूं कि डोमेस्टिक मार्केट में कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप कैसा है, तो आपका लिस्टेड स्पेस में या अनलिस्टेड स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पिटिशन कौन सी कंपनी से आता है, इफ़ यू कैन शेयर सम नेम्स, क्योंकि वैसे तो बहुत सारी कंपनीज है, बट आपको अगर लाइक टू लाइक कंपेरिजन करें तो कौन सी कंपनीज होगी? सर कंपटीशन अगर लोकल लेवल पे बात की जाए, वी हैव हवा वॉल्स, पोस्ट वॉल वॉल्स, देन वी हैव ज़ोलोटो वॉल्स हियर, एंड अगर इंडिया लेवल पे बात की जाए तो L&T इज देयर, प्रो मार्शल इज देयर, किर्लोस्कर ब्रदर्स, दे आर देयर। नहीं बिल्कुल, देखिए ये नाम सुनने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है कि अमित जी आपकी कंपनी ने बहुत खुद की R&D करके इतना क्रेडिबिलिटी एस्टेब्लिश किया है, क्योंकि L&T एंड किर्लोस्कर ब्रदर्स ये तो बहुत पुराने प्लेयर्स हैं, बट उसके अगेंस्ट भी आपने बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स लॉन्च किए, तो दैट इज़ अ वेरी गुड पॉजिटिव फॉर यू। टेल मी वन थिंग, दैट नॉर्मली सर R&D में कितना एफर्ट लगता है, लाइक आपका करंट अगर मैं पूछूँ कि कितने टाइप ऑफ वॉल्स आप बनाते हो, तो उसमें कितने वेरिएंट्स, कितने डिजाइन होंगे, क्योंकि ये मेरे ख्याल से लगातार एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होगा ना, कि हर प्रोडक्ट को नए प्रोडक्ट को आप टेस्ट करते हो, कस्टमर को देते हो, तो यही से आपका लॉन्ग टर्म ग्रोथ आता है? सर, इट टुक मी 3 years टू कंपाइल अ कैटलॉग फॉर एटम वॉल्स, सो जस्ट इमेजिन द नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स वी हैव, देन वी हैव द डिफरेंट साइजेस फॉर दोस, सो बात की जाए तो मोर देन 300 काइंड ऑफ वॉल्स वी आर डूइंग, एंड हर वॉल के आगे 8-8, 10-10, 12-12 साइजेस हैं, सो लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन। हमने अपने आप को एक बार रोका कि नहीं, इसके आगे नहीं जाना है, एक बार कैटलॉग कंप्लीट कर लें, क्योंकि कैटलॉग खत्म ही नहीं हो पा रहा था, 3 साल लग गए। तो उसके बाद भी हमारी कई प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो मेन कैटलॉग में नहीं है, अब हम धीरे धीरे उसमें डाल रहे हैं, क्योंकि लाइक आई सेड एवरी डे कोई ना कोई नई डेवलपमेंट हो रही है, और इस लाइन में एक ब्यूटी है जी, कि आपको रेगुलर डेवलपमेंट में इतना मज़ा आता है कि क्योंकि एवरी डे यू आर डूइंग समथिंग न्यू, तो खुद को भी अच्छा लगता है और आपका ब्रांड भी अच्छा मार्केट में चलता है कि आतम हैज़ डन दैट, आतम हैज़ डन दैट। यस एग्जैक्टली। एक मैं आपसे और शेयर करना चाहूँगा, अपना जो इंटीग्रेटेड फैसिलिटीज की बात कर रहे थे, रेलवेज में एक प्रोजेक्ट आया ग्रीन इंडिया प्रोजेक्ट, जो ह्यूमन वेस्ट है वो ट्रैक पे जाता था, उसके बाद उन्होंने
रेलवे के नीचे हर डिब्बे के नीचे एक टैंक लगाया स्टेनलेस स्टील का. टू एम्प्टी आउट दैट टैंक दे नीडेड अ वॉल व्हिच आतम हैज डेवलप्ड फॉर देम. ओके, सो आतम अपने डीएसओ इनके साथ लखनऊ में बैठ के हमारी टीम ने वो वॉल डेवलप किया. तो मतलब आतम को एक अच्छी फैसिलिटी मानकर उन्होंने चांस दिया और आतम ने प्रूव किया कि ये प्रोडक्ट हमने बनाया. उसके बाद काफ़ी प्लेयर्स इस लाइन में आ गए, बट द डेवलपमेंट वॉज मेड बाय आतम, विच इज़ एक्चुअली अ प्राउड मोमेंट फॉर अस. आई थिंक इट इज़ डेफिनेटली अ प्राउड मोमेंट अमित जी. आई थिंक बहुत बड़ी बात आपने बोली और मुझे लग रहा है कि ये बहुत अच्छी बात आपने हमारे व्यूअर्स के लिए शेयर कर दी. अमित जी मेरे को बताइए, बी टू सी बिजनेस अभी करंटली कितना कॉन्ट्रीब्यूट करता है? ज्यादातर तो बी टू बी वाला बिजनेस ही होगा ना, क्योंकि आपने बोला बी टू सी आल्सो यू ऑल हैव स्टार्टेड. सर अबाउट 25-30% इज बी टू सी. तो ये बी टू सी में अमित जी क्लियरली थोड़ा सा क्लियर करके बताइए कि जब हम रिटेल कस्टमर को कोई वाल बेचते हैं तो किस प्रकार का प्रोडक्ट होता है, क्योंकि नॉर्मली हम कभी देखते नहीं कि रिटेल कस्टमर यू नो वाल्व खरीदते हैं. नॉर्मली इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट है तो नॉर्मली इट गोज टू बी टू बी, बट ये बी टू सी में फिर आप क्या एक्चुअली प्रोडक्ट्स सर्विसेज यू नो कस्टमर को सप्लाई करते हो? सर कस्टमर जो है रिटेल वाला, हम उसको मैन्युफैक्चरर मानते हैं अपनी लाइन का. जैसे बॉयलर इंडस्ट्रीज की बात करें तो उसने अगर बॉयलर लेना है तो बॉयलर के आगे जो वॉल्स लगने हैं, जो आगे लाइन है, तो वो सारे जिसमें भी वो सारे वॉल्स लगने हैं. तो लाइन में भी सारे वॉल्स. डायरेक्ट डायरेक्ट कॉर्पोरेट सेल्स को आप लोग बी टू सी बोलते हैं? हाँ जी. तो मेरे को बताइए ऐसे कितने कस्टमर होंगे अमित जी अभी करंटली कंपनी के पास एक्टिव कस्टमर्स एज अ होल? या एज अ होल As a whole, active customers would be around 200 to 250. Okay. और इसमें आप बता रहे हैं कि 25-30% B2C वाला component है and the rest is B2B. Okay. Yes. और अभी ये जो नया बाथरूम फिटिंग का प्रोजेक्ट आएगा प्लस आपका B2C बिजनेस जो है, इसका मतलब ये है कि आगे चल के अमित जी कैन वी एक्सपेक्ट दैट आपके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वहाँ पे थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट का स्कोप हम एक्सपेक्ट करें, क्योंकि नॉर्मली B2C वाले बिजनेस में यू नो मार्जिन भी काफ़ी अच्छे होते हैं. नॉर्मली B2B में तो यू नो लिमिट होता है, रॉ मटेरियल खर्चा बढ़ गया कम हो गया तो वहाँ पे तो आप ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, बट B2C में तो यू विल डेफिनेटली गेट अ बेनिफिट ऑफ मार्जिन. सो एम आई थिंकिंग राइट? आई मीन अगर इसके बारे में आप कुछ बताओ. नहीं, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं जी. इवन हमारा ये शुरू करने का मकसद भी यही है कि जहाँ पे मार्जिन अच्छा मिले वो काम भी करें. सो वी आर आल्सो एक्सपेक्टिंग गुड मार्जिन्स. ओके अमित जी, नाउ पोस्ट कोविड एवरीथिंग हैज बिकम नॉर्मल, अभी तो सब कुछ पटरी पे आ गया है. तो आपके हिसाब से अगले 3-4 साल के लिए आपके बिजनेस का जो प्रोडक्ट है वाल्व्स, इसमें कैन वी एक्सपेक्ट दैट दिस 25% एवरी ईयर व्हाट यू से वी आर ग्रोइंग बाय 20-25%, कैन दिस बी सस्टेनेबल फॉर नेक्स्ट से 2-3 ईयर्स? बिकॉज ये बहुत अच्छा नंबर है और मेरे ख्याल से अभी गवर्नमेंट भी काफ़ी इनिशिएटिव्स अनाउंस कर चुकी है, प्लस अभी कॉर्पोरेट कैपेक्स शुरू हुआ है. तो आपके हिसाब से अगर कोविड जैसा कोई प्रॉब्लम आता नहीं है तो कैन वी एज्यूम दैट दिस ग्रोथ विच वी आर डूइंग नाउ एट 20-25% कैन बी कम्फर्टेबली सस्टेन फॉर द नेक्स्ट 2-3 ईयर्स? Definitely, sir. Even in fact, we should expect more than that, because I believe next 10 years belongs to India. The way India is progressing, so jitna bhi kaam kar le, utna kam hai. Okay. और दूसरी बात, आई मीन जो मुझे आपको पूछनी थी कि आपने मार्जिन्स बोला, मार्जिन्स इम्प्रूव करने के लिए आपने बी टू सी बिजनेस शुरू किया है, तो क्लियरली अगले 2-3 साल में जब रेवेन्यू यू नो 25-30% से बढ़ेगा तो मार्जिन्स पे भी हमको होपफुली वी शुड बी एबल टू सी सम बेनिफिट्स इन टर्म्स ऑफ ऑपरेटिंग मार्जिन्स. इज दिस अंडरस्टैंडिंग ऑल्सो राइट? यस, एग्जैक्टली राइट. मेरे ख्याल से मार्जिन भी अच्छे रहेंगे. चलो अच्छी बात है. फाइनली अमित जी, लास्ट क्वेश्चन जो मैं सभी को पूछता हूँ कि देखिए बिजनेस है तो चैलेंजेस तो रहते ही है, हम आपको ये पूछेंगे कि सर सबसे बड़ा रिस्क हमारे धंधे में क्या है? लाइक व्हाट इज द रिस्क विच यू थिंक कैन अफेक्ट आवर ऑपरेशन? ऑल्दो होना नहीं चाहिए बट फिर भी अगर होता है तो वो कौन सा होगा और आप इसके लिए कैसे मेंटली प्रिपेयर्ड हो? सर आई फील ब्लेस्ड दैट माय फादर स्टार्टेड दिस वॉल बिजनेस, बिकॉज़ वॉल जो है ना एक जरूरत है हर लाइन में, उस वॉल चाहिए टू कंट्रोल द फ्लो. डजंट मैटर वो फ्लूइड कौन सा है, ऑयल है, गैस है, पेट्रोल है, वाटर है. तो रिस्क फैक्टर की बात की जाए तो जब तक ग्रोथ है तब तक कोई रिस्क नहीं है, बट फिर भी एक जो मेन रिस्क सब लेके चलते हैं कुड बी द फ्लक्चुएशन इन डिमांड
फ्रॉम द की कस्टमर्स. ओके, एस वही ग्रोथ की बात हो जाती है कि इंडिया की ग्रोथ है, अगर कस्टमर्स के पास ऑर्डर्स हैं तो डेफिनेटली हमारे पास भी ऑर्डर. अगर ओवरऑल ही ग्रोथ नहीं है, फ्लक्चुएशंस हैं डिमांड में, तो वो एक रिस्क फैक्टर है. तो बाकी तो एनी एडवर्स इररेगुलरिटीज, यू नो, सप्लाई चेन में प्रॉब्लम आ गया या प्राइसिंग में कोई इशू आ गए, तो उसमें वो तो हर एक के साथ रिस्क फैक्टर रहता है. बट मेजर रिस्क फैक्टर कोई नहीं है सर मेरे वॉल लाइन में. I think Amit ji, thank you very much for giving us your valuable time. Infinite friends, I think we have got a very interesting and a productive session today. I think it's very helpful to understand the company's operations better. So Amit ji, in conclusion, thank you once again, or best wishes to you and your company. Thanks a lot, Avinash ji. Thank you. Thank you.